एक पिंड विच एक धोबी रहिंदा सी। धोबी कोल एक गधा सी जो कि सारा दिन धोबी दा भार ढोंदा अते मेहनत करदा सी। शाम वेले धोबी अपने गधे नूं अपने बाड़े विच घा चरन लई छड्ड दिंदा, पर गधा अपनी आदत तों मजबूर ओह घा चरन दी थां आसे पासे किसानां दे खेतां विच चला जांदा अते ढिड भर के सब्जियां अते होर फलां नूं खा जांदा। कई वार ओह फसलां नूं भी खराब कर दिंदा। रोज़ रोज़ अपनियां सब्जियां अते फसलां नूं खराब हुंदा वेख के खेतां दे मालक बहुत परेशान सी। आखिर एक दिन कुछ जिमीदारां ने धोबी नूं ताड़ना कीती। वेख भाई धोबी, तू साडा चंगा गवांडी है, तैनू ते पता ही है कि रोज रात नू साडी फसलां अते सब्जियां पशु खराब कर जांदे हन। बाकी सारिया दे पशु रात वेले बन्ने रहंदे हन, सिर्फ तेरा गधा ही खुला रहंदा है। सानू शक है कि एह साडियां फसलां खराब करदा है, भाई तू इसनू बन के रखिया कर। जिम्मेदारां दी गल सुन के धोबी बोलिया, मेरा गधा ता बाड़े विच ही घूमदा है, एह बाड़ा छड़ के किते नहीं जांदा। धोबी ने उन्हां दी गल नू अणगोलिया कर दिता। एक रात गधा अपना घा चर रहा सी ता एक लूमड़ी खरगोश दा पिछा करदे हुए गधे कोल आ पहुंची। लूमड़ी नू वेख के गधा हस के बोलिया, हा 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 हा, तनु भोजन लई किन्नी भज दौड़ करनी पैंदी है, मेरे वाल वेख, रोज रात नू भर पेट भोजन खांदा हां। गधे दी गल सुन के लूमड़ी बोली, भरा तू की खांदा है, मैनू भी दस दे, मैं भी खा लवांगी। लूमड़ी वाल वेख के गधा बोलिया, तू कल रात नू मेरे कोल आ जा, मैं तैनू भी भर पेट भोजन करावांगा। अगली रात लूमड़ी गधे दे टिकाने ते पुज गई। हुण गधा अपना बाड़ा टप के लूमड़ी नूं नाल लेके किसान दे सब्जियां वाले खेत विच पुज गया। सब्जियां नूं वेख के लूमड़ी दे मुंह विच पानी आ गया ते बोली, वाह किन्नियां सारियां सब्जियां, आ वेख गजरा, हां इत्थे होर भी सब्जियां हन, मैं ते अज गोभी खावांगी। हुण दोवे जने फटाफट सब्जियां खान लगे। टिड भरन तो बाद गधा अपने टिकाने ते वापस आ गया। लूमड़ी अते गधे दी दोस्ती पक्की हो गई। हुण दोवे जने रोज रात नू मिल के खेतां विच जांदे अते सब्जियां दा खूब आनंद माणदे। एक रात गधा अते लूमड़ी तरबूज दे खेत विच चर रहे सी। तरबूज बहुत मिठे सन। तरबूज खा के गधे दा मन बहुत खुश होया अते लूमड़ी नू कहन लगा, दोस्त आज मेरा दिल कर रहा है कि मैं कुछ गावां, क्योंकि आज मेरा मन बहुत खुश है। गधे दी एही गल सुन के लूमड़ी घबरा के कहन लगी, ना भरा कृपा करके इंज ना करी, गाना ना गावी, तेरी आवाज बहुत बेसुरी ते उच्ची है, तेरी आवाज सुन के खेता दा मालक जाग जावेगा ते सानू दोवां नू मारेगा। पर गधे ने लूमड़ी दी गल अणगोलियां कर दिती अते एह कह के गाना शुरू कर दिता के, तू मेरी मिठी आवाज तों ईरखा करदी है। गधा खुशी दे मारे आसमान वल मुंह करके उच्ची उच्ची गधे दी आवाज सुन के खेत दा मालक जाग पिया। उठो पुत्रो, अज अपने खेता दा चोर फड़िया गया। किसान अते ओदे पुत्तर फटाफट डांगा सोटे लै के खेतां वल भज पए।
ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਵੇਖ ਲੂੰਬੜੀ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਝੱਟ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਭੱਜ ਗਈ। ਪਰ ਗਧਾ ਆਪਣੇ ਗਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਰਿਹਾ। ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਗਧੇ ਨੂੰ ਫੜ ਬਹੁਤ ਮਾਰਿਆ। ਗਧਾ ਫੱਟੜ ਹੋ ਕੇ ਗੋਲੀ ਵਾਂਗ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਨ ਬਚਾ ਕੇ ਭੱਜਿਆ। ਗਧਾ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਦੀ ਕੀਮਤੀ ਸਲਾਹ ਨਾ ਮੰਨਣ ਉੱਤੇ ਪਛਤਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸਿੱਖਿਆ, ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਨੋ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਛਤਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਥੱਲੇ ਲਾਈਕ, ਸ਼ੇਅਰ ਅਤੇ ਕਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰੋ। ਓ ਯਾ, ਸਿੱਖਵਿਲ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ।